ताज्या घडामोडींसाठी स्वानन न्यूजला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा Thank <laughs> <laughs> you

दरबार का रिजल्ट तत्काल उसका तो फकीरी होता है वो जलाली होता है यहाँ जो सच्ची श्रद्धा से मांगा है बहुत कुछ है लेकिन कभी अगर कोई तो फकीरों से मस्ती करता है तो तत्काल रिजल्ट भी दिखता है क्योंकि तो ये फकीरी दर जैसे तो शिरड़ी के साई बाबा तो फकीरी दर है तो ये फकीरी दर ये दरबार जो है वो तीन सौ साल पुराना है अपन सिंध भी थे पहले बारिश के बाद बड़े छः मिनट से तीन दिन वही मेला है कल मैं डेली में आइएगा दस गो अपना माया अपना निकल रहा है दरबार का अलग तो नहीं करता अच्छा और बता जाएगा शाम को पाँच से नोबल दे पूरा बढ़िया थे है अभी भी है जी जी अभी भी जोत जो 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 जो, जो है जोत जोत हमारा वो चल रहा है लेकिन उसका मट्टी में अभी भी जाता हूँ रेगुलर वहाँ दीदार करने दर्शन करें क्योंकि हमारे बड़ों का स्टार्ट चल अभी अवेलेबल मेरे पास नहीं है मैं आपको बात में भिजवा दूंगा ऊपर पड़ी है सब वही है इसकी हिस्ट्री को भी बताऊँगा बैठेंगे तो बताऊँ दोनों जगह एक ही है पीछे भी हमारे बड़े आ रहे थे वहाँ से ग्रेजुएशन के बाद तो हमारे बड़ों ने समाधि ली कि बाबा के समाधि में जो लेके जाएंगे बड़े दुखद में तो बड़ों की ना क्या होता है मैं दुखद में सबसे मैं बता दूँ तार जुड़ी हुई है एक तार जुड़ी हुई है बकरी की वजह से जब भी समाधि को तो समाधि बाबा साहब आप बाबा को आवाज़ देंगे दुणती की दुणती है। अब ये स्थान की जहाँ आप जाओ वहाँ पहले विराजमान पहले ही विराजमान तो ये हुआ से उस भारी मन से हमारे मालिक वो आश्वासन ले करके हमारे मालिक फिर यहाँ के ये इसको बोलते हैं काला हॉल तो काला हॉल बोलते थे यहाँ बहुत बड़े आजमा चलना इस जमाने में नाइटी हाँ 47. जब हम लोग को पहले हम लोग आए थे अपना इधर खलीबलाई कैप उसके बाद उसके बाद हम लोग को उहास नगर में जगह में फिर हम लोग को ये हॉल दिखाया कि तुम लोगों को ये जगह चाहिए क्या वो तो जगह चाहिए और ये ऐसा ऐसा जगह है हमारे सिंधी में कहते हैं जितने सन्तर जब पेरा उत कुछ होने पैर जा सकते हो पैर आ गया वहाँ खैर ही खैर हो गया कुछ नहीं जितना सामान बड़ा था खोल दिया दरवाज़ा सब सामान निकाल दिया पैर इधर को भी माननी है अबराजमान किया था हमारे बाबा रई बसंतपुर जी जो दूसरे पाशाई है पहली पाशाई की तस्वीर नहीं है उन्होंने अठारह साल कमरे के अंदर बंद रहे हैं तब किया तस्वीर नहीं कहते हैं बाबा बारूषाह उसके बाद उन्होंने अपनी पूरी शक्तियाँ दी बाबा बसंत उनकी तस्वीर सई अमरदास जी पिछले पाचशा और मालूम किया धीरे धीरे हमारा कोई ट्रस्ट नहीं था कोई चैरिटी का नहीं इधर की अभी की जो कथा है आपको कबा होगा मैं आपको बता रहा हूँ जग प्रसिद्ध है एक तो अमावस्या की रात हमारे लिए बताएंगी गाँव की रात दूसरा चौबीस घंटे तीन सौ पैंसठ हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबके लिए लंगर चले चौबीस घंटे तीन सौ पैंसठ दिन करके जितना खाकर के जाना है खाकर के घर परिवार पूरा भी से चल रहा है हम भी कभी-कभी से हैं रोस्ट का इस 200 किलो कुछ नहीं कर सकते सिस्टम नहीं है मांगने का सिस्टम नहीं है दादा सौ गुणिया आपकी तरफ सेवा दो सौ

उल्हासनगर शहरात नवसाला पावणारा दरबार म्हणून साई वसंत दरबारची मान्यता आहे या दरबारला शिवसेना उद्धव बाळासाहेब ठाकरे पक्षाच्या कल्याण लोकसभेचे उमेदवार वैशाली दरेकर यांनी सोमवारी सायंकाळी भेट दिली यावेळी गादीश्वर साई यांचे आशीर्वाद घेतले यावेळी त्यांच्याबरोबर धनंजय बोडारे महेश तपासे आदी पदाधिकारी उपस्थित होते साई कालीराम यांचे आशीर्वाद घेतल्यानंतर त्यांनी दरबारामधील संतांच्या फोटोंना माथा टेकून पाया पडला त्यावेळी त्या ठिकाणी फोटोंच्या जवळ लावलेली फुले खाली पडली ही फुले पडताच साई वसंतशहा यांनी आशीर्वाद दिल्याचं सांगत पदाधिकारी आणि उपस्थितांनी टाळ्या वाजवल्या खूप प्रसन्न आहे मला हे साई वसंतशहा दरबारमध्ये आल्यानंतर मी पहिल्यांदा आले ह्या ठिकाणी आणि इतकं इथे असं शांत आणि प्युअर वातावरण आहे की मला आत शिरल्यानंतर मला जेव्हा ते सगळं सांगत होते कसं सिंध प्रांतातून इथे ते घेऊन आले तिथली माटी घेऊन आलेत तिथली ज्योत घेऊन आलेत ते ऐकून त्यांची सगळं तो इतिहास ऐकून येणं मला अतिशय म्हणजे हृदय माझं असं प्युअर झाल्यासारखं वाटलं मला खरोखर म्हणजे एक वेगळा आपण म्हणतो ना असं काहीतरी वेगळा अहसास किंवा वेगळं काहीतरी असं क्षण आपण अनुभवतो हो आहे असं मला अनुभूती झाली आणि पवित्र ठिकाणी आणखीन काय शब्द तर सुचणारच नाहीत आपल्याला कारण आपण काहीच बघू शकत नाही परंतु लोकांचं इथे येण्याचं कारण काय आहे आणि इथे आल्यानंतर खरंच किती छान वाटलं मी अत्यंत आभारी आहे आबा तुमचे आणि तपासाची तुमचे दोघांचे की ह्याचं दर्शन मला झालं ह्या साई वसंत शाह दरबारचं अन्यथा मी उल्हासनगरला बऱ्याचदा येतो परंतु इथे आम्हाला हे माहितीच नव्हतं की असं काही आहे खरच खूप छान वाटलं ब्युरो रिपोर्ट स्वानंद मीडिया उल्हासनगर ताज्या घडामोडींसाठी स्वानंद न्यूज ला करा आणि बेल आयकॉनवर वर क्लिक करा